And onto the other big story that we've been tracking, setting the record straight, Union Minister Kiran Rijiju has now hit out at the Tukde Tukde gang. He's taken to social media. Kiran Rijiju says, and I quote, "Some people in India still have not gotten over the colonial intoxication." He goes on to say, "They consider BBC above the Supreme Court of India and lower the country's dignity and image to any extent to please their moral masters. Anyway, there is no better hope from these Tukde Tukde gang members whose only aim is to weaken the might of India," unquote. Well, that's the tweet statement of Kiran Rijiju, which he's put out on social media. This, of course, in the backdrop of the opposition that continues to cast aspersions on the ban on this documentary by the BBC on Prime Minister Modi. A lot of reactions that have been coming in since morning. Let's listen in to what several of those opposition leaders have to say, questioning the ban on the BBC documentary on Prime Minister Modi. Now, remember this, even as the Supreme Court in its verdict earlier has given a clean chit to Prime Minister in the 2002 riots case. में एक नई संस्कृति पैदा हुई है कि मोदी को गाली देते देते टुकड़े टुकड़े गैंग देश के सामर्थ्य पर भी गाली देने लगते हैं, देश के शौर्य पर भी गाली देने लगते हैं, और इसीलिए हर चीज में मोदी को गाली देना टुकड़े टुकड़े गैंग का एक नया अभियान चला है। देखिए, भारतीय जनता पार्टी खुद ये मानती है, प्रधानमंत्री मानते हैं कि इतिहास को बदला नहीं जा सकता है जी। गलत इतिहास को सही करना पड़ता है। तो अगर बीबीसी ने कुछ दिखाया है तो उससे भारतीय जनता पार्टी और प्रधानमंत्री क्यों परेशान है, उस पर कैसे पाबंदी लगा सकते हैं? ब्रॉडकास्टिंग इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री ने उस पर पाबंदी लगा दी है। क्या सरकार के छुपाने से 2002 की सच्चाई छुप सकती है? ये संभव नहीं है। इतिहास का वो एक काला पन्ना है और उसे हमेशा इतिहास से अलहदा नहीं किया जा सकता है। बीबीसी ने जो डॉक्यूमेंट्री बनाई है उस पर पाबंदी लगाना ये कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ है। हर आदमी को ये इख्तियार है कि वो अपनी राय दे सकता है, और भारतीय जनता पार्टी को इस डॉक्यूमेंट्री पर पाबंदी लगाने की बजाय उनकी सरकार को इससे सबक लेना चाहिए। देखिए, बीबीसी एक जाने माने एक ब्रॉडकास्टर है, सबको जानकारी है, और बीबीसी की जो खबर की विश्वसनीयता पर किसी का अब तक तो कोई शक नहीं हुई थी, लेकिन हो सकते इस गवर्नमेंट की बीबीसी की ये जो खबर निकले वो खबर को बर्दाश्त नहीं हो सकता, इसलिए शायद वो बैन लगा दिए हैं। लेकिन हम जैसा कांग्रेस पार्टी के लिए ना कोई बीबीसी ना कोई एबीसी, हमें किसी को सहारा लेने की ज़रूरत इसलिए नहीं होती कि हमारे नेता राहुल गांधी जी आज जो बारो जोरो यात्रा में निकल चुके हैं, लगभग 3,500 ये किलोमीटर से ज़्यादा होगी, मुझे लगता है 3,700 किलोमीटर की आसपास होगी, ये अभी तय करने के लिए श्रीनगर तक राहुल गांधी की यात्रा चलेगी। और राहुल गांधी की यात्रा की जो मूल जो मुद्दा वो यह है कि भारत को जोड़ना चाहिए। तो बीबीसी कहे क्या बोले या ना बोले इसमें हमें कोई फर्क नहीं पड़ते, इसलिए कि हमारा अपना तजुर्बा आज से नहीं बल्कि सदियों से यही बन के रखा है कि, और ये मान के हम चलता भी है कि हिंदुस्तान में धर्मनिरपेक्ष लोग
All right, so as you heard, several of those opposition leaders are questioning the ban on the BBC documentary. We have BJP's Manjinder Singh Sirsa joining us. Sir, good evening. If I can get your quick reaction to these opposition leaders who continue to question the centre's stand on the BBC documentary here. This, of course, even as several of those eminent personalities have written in a statement that has been issued stating that how there is a propaganda when we talk about this BBC documentary on the Gujarat 2002 riots. No, definitely it's propaganda. Everybody knew that who funds BBC and how they are funded and what is their sole purpose is to propagate against India. We have seen this during the COVID days also, how they propagated ki ye to wahan pe itne log mar gaye, how many people have died, ki cremation ho rahe hain, line lagi hain. And when the world said ki India ne sabse behtar tarike se COVID ke logon ko bachaya. तो बीबीसी एक प्रोपोगंडा के तहत जो फंडिंग उसको मिलती है और वो फंडिंग उसको किन कंट्रीज से मिलती है, किन लोगों से मिलती है, मुझे बताने की जरूरत नहीं, सबको पता है। और ये चिंता इंग्लैंड के लोगों को भी रही है, ऐसा नहीं है कि हमें ही चिंता है, इवन ब्रिटिशर्स को इस बात की चिंता है कि बीबीसी जिसका पर्पज तो लोगों को न्यूज के माध्यम से जानकारी देनी थी, वो एक प्रोपोगंडा मशीन बनकर रहेगी। और वहां पे भी इंग्लैंड में भी जो आज प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है और इतनी हेट बढ़ रही है और वहां पे जो हालात बिगड़ रहे हैं उसके लिए भी बीबीसी ने बहुत सारे ऐसे काम किए हैं और बहुत सारे एक पर्टिकुलर जो रिलीजन के लोगों को प्रोपोगेट करके और वहां के हालात को बिगाड़ने का काम किया है क्योंकि उनको उनसे फंडिंग मिलती है। तो इसलिए वो बात के खिलाफ तो लंबे समय से लगे हैं, कोई नया तो नहीं है, दे आर डूइंग दिस सिंस इयर्स एंड इयर्स। अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं, कोई और होता तो भी वो यही करते। उनका पर्पज देश को बदनाम करना, भारत को बदनाम करना, भारत की सरकार को बदनाम करना है, सरकार किसी की भी हो। इसीलिए विपक्ष भी समझ रहा है, वो बीबीसी पे बात नहीं कर रहा, इधर उधर की बातें कर रहे हैं, लेकिन उनको भी पता है कि अगर बीबीसी की बात आई और उनकी सरकार होगी तो भी वो भारत को बदनाम ही बीबीसी करेगा। Sir, stay with us, and like you mentioned, this is clearly a propaganda by these opposition leaders. But would you agree that, you know, it reflects poorly on these opposition leaders, given the fact that how they are questioning the judiciary also in this case, because the Supreme Court has clearly given its ruling and given a clean sheet to the Prime Minister of the country. So, ये एक सबसे निचले स्तर पर राजनीति जब आदमी उतर आता है तो ये हालात बन जाते हैं कि आप अपने देश के संविधान को, विधान को, देश के जुडिशरी को मानने को तो तैयार नहीं है, लेकिन विदेशी जो जिन्होंने हमें yes. अपना गुलाम बनाकर रखा, जिन्होंने भारत को गुलाम के तौर पर रखा, उनकी बात को आप मानने को तैयार है, ये बड़ा दुखदायी है। राजनीति में सबसे निचले स्तर पर जब राजनीति करते हैं तो लहा तक लोग गिर जाते हैं। Well, absolutely. Thank you for speaking to us. So BJP's Manjinder Singh Sirsa there, coming down heavily on those opposition leaders who are questioning a centre's stand on the BBC documentary. For now, moving on to a quick roundup of news in brief.